अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार। आज आए ब्लॉग बना रहे हैं रोड पर चलता चलता। अचानक सामने ये एक्सीडेंट हुए तो खतरनाक, तो देख के दिमाग ख़राब हो गया। वो एक्सीडेंट बाहर आ रहा हाजत रास्ते कमाए ना, आदमी भी कमाई नहीं घर रहे, पुलिस आ रहा गाड़ी रोकने को दे रहा, देखियो आदमी भी कमाई नहीं हो, यानी रोजा की वजह से सुस्ती हो, नींद ना दावा नबी की वजह से। अब देख रही होते ओहो एक्सीडेंट, खतरनाक एक्सीडेंट। देखो ये देखो अल्लाह अकबर। अभी हो जस्ट आदमी मायने पड़े मरेड़ो, जस्ट हो आदमी पड़े खत्म हो मायने पड़े। बहुत खतरनाक एक्सीडेंट। अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार भाई लोग, और क्या हाल है? पहलो रोज़ो मुबारक हो। आज पहलो रोज़ो है और ये तो महसूस को नहीं हो रहा पहलो रोज़ो। मगर पावना भी है साया, थोड़ी सी सुस्ती सी नींद सी रहा तो फिर लिए बार की, बाकी बया को नहीं कि भाई भूख है प्यास है, महसूस बिल्कुल भी रोई कौन पड़ रहे। 10:30 होगी। एक गाड़ी को टायर गिलाना खातर जा रहे। रोड पड़ी है सुननी, देखो परली बिना आना वाली रोड भी सुननी पड़ी है, अभी सुननी पड़ी है। जी ऐसा निकले जुबेल रोड को ऊपर पानी वाली गाड़ी एक डाइना छोटी, दूसरा बटोड़ा पावना चलावे भी ना, वो टायर फूट गए, वो टायर गिलाने जा रहे हैं। बार और आगे देखा मिलांगा, बेटा बात करांगा। 12 बज गया, रोड पूरी खाली पड़ी है। रोजा गवाए ने बड्डी गाड़ी तो बहुत ही कम दिख रही है। आ देखो पूरी रोड खाली पड़ी है, टायर गला के आया। अभी पानी वाली गाड़ी गवाए ने जुबेल से दमाम जो आवाजी की रोड है पूरी खाली पड़ी है एकदम। अब दोपहर बाद गवाए 3 बजे बाद गवाए ट्रैफिक बढ़ा हुआ। बाकी वहाँ आनारी भी खाली पड़ी है, आप भी खाली पड़ी, कोई एक दो की गाड़ी चल रही है। अब लेके आऊँगा खाली दिन 9 साधन है, बाकी तरह तक की ड्यूटी रहे दोपहर तक की। पावना नींद नहीं आवे कहते रोजा से गया, आँख मिचो दे आँख सोड़ा आराम से। रोजा कमाए सुस्ती हो गई है। माइक से अंदर से भी पूरी सड़कें खाली पड़ी है। देखो खबर का मायने स्टेडियम भी के सारे से है। देखो कैमरा लाग रही हो, वो कौन बक्स है, मोबाइल और बेल्ट ड्राइवर का अगर नहीं है ना, एक बार कान का लगाती हूँ मोबाइल, लगाती हूँ सारा कान का मोबाइल, आपको कैमरा आवाज थोड़ी ले होगा। मैं कौन ले रहा तुम्हारी भाई आके नागला ले रहा फोटो खींचने का। वो स्टेडियम पुरानो है, छोटो स्टेडियम है पुरानो, वो भी का सारा आके नए बन रहे। वो नए बन रहे स्टेडियम आगे पूरी करेना टावर करेना लाग रही है। बढ़िया स्टेडियम 2034 में होगा। 2034 में फीफा वर्ल्ड कप होगा ना फुटबॉल आरो, अभी के लिए तैयारी चल रही है। और आगे तो मेरा होटल रहा ना आके चमन हो जाओ, वर्ल्ड कप कमाए ना मान लो तगड़ी बुकिंग होगी आगे। कौन सा गेट कर खड़े हमें बैठे कर्ण अर्जुन, कर्ण अर्जुन, अरे आ जाओ कर्ण अर्जुन है। अरे दोनों कर्ण और अर्जुन आज रोजो लागे होती के सोरा बड़ी देर होगी बैठे। अरे नो सा रोजो राजो को लागे ने बड़ी देर होगी बैठे। फैजान ने हाथ करा दे, हाथ दिखा दे फैजान ने।